क्या आपको दीदी दिख रही है? दीदी ये लो मेरा बदला। बेटा चिंटू तू तो गया आज। अरे नहीं बिल्लू, प्लीज छोड़ दो मुझे। अब नहीं बच पाएगा। बचाओ। अरे रिया तुम तो गई आज। कहाँ गायब हो गए सब? सामने आओ। अरे रब ये क्या हो गया मुझसे? लो भाई कैच पकड़ो। चलो फेंको। थोड़ी स्पीड टेस्ट करता हूँ पानी की। पार्ट 2 देखना है दोस्तों तो प्लीज पहले सब्सक्राइब कर दो और लाइक करके अच्छा सा कमेंट कर दो। हैप्पी हॉलीडे।